नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं हमारा वाईफाई टीचशाला यूट्यूब चैनल। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप उसको ज्वाइन करें। हार्ट्रॉन से जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए, हार्ट्रॉन एग्जाम प्रिपेयर करने के लिए, एग्जाम की तैयारी करने के लिए पूरे भारत का एक भरोसेमंद यूट्यूब चैनल है जिसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर की कोई भी जॉब स्पेशल आपकी यहाँ पे तैयारी करवाई जाती है। और ये हार्ट्रॉन की स्पेशल क्लासेज है और आज ये इस बार का दूसरा टेस्ट चल रहा है। और आपने क्या करना है, ऊपर ये यहाँ पर क्वेश्चन मिलेंगे आपको और यहाँ पे चार ऑप्शन मिलेंगे। आपको जो आंसर सही लगता है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आपके याद है तो भी लिखिए, अगर नहीं याद है तो आप अपने हिसाब से करिएगा। ठीक है, ये 30 नंबर का पेपर होगा, आपको यहाँ पे 15 नंबर लेने हैं। और जैसे ही पूरे कंप्लीट हो जाते हैं आपके, तो आपके कितने ठीक होते हैं वो भी आपने बता देना कमेंट बॉक्स में। और एक बात और बता दूं आपको, टेलीग्राम ग्रुप है डिस्क्रिप्शन में, उसको ज्वाइन कर लो। वहां पे जो टाइपिंग पेपर आपने करना है वो मैं डाल देता हूं वहां पर। हमारे पीडीएफ के साथ में बता दूंगा, आपने पीडीएफ में ये पेज नंबर है वो आपने टाइप करना है और क्या आपकी वर्ड आती स्पीड आती है सब बताइए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टाइपिंग सॉफ्टवेयर सब कुछ मिल जाएगा। अगर आपके पास कंप्यूटर की सुविधा नहीं है तो मोबाइल को कैसे जोड़ते हैं वो वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में है। आप मोबाइल पर टाइपिंग कर सकते हो एमएस वर्ड के अंदर या अन्य ऑनलाइन के माध्यम से। तो आइए चलते हैं पहला क्वेश्चन पर और आंसर अपने देखते रहिएगा। आपको ऐसे ही मिलेगा वहां पर, द मैक्सिमम फाइल साइज इन ए वर्ड। आपको हिंदी में कुछ नहीं बताऊंगा, यहाँ पर स्पेशल इंग्लिश में चलूंगा, मैं कुछ नहीं समझाऊंगा आपको, सिर्फ मैं पढ़ूंगा, आपने उत्तर देना है। ठीक है, और ये टेस्ट आपका जो भाई पास कर देगा इस टेस्ट को माइकल और रोक नहीं सकता उनको वहां पर। द मैक्सिमम फाइल साइज इन ए वर्ड, ऑप्शन 1 है 16 MB, ऑप्शन 2 है 32 MB, ऑप्शन 3 है 128 KB और 4 है 64 MB। नेक्स्ट, द मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम इन ए टेबल इज। ऑप्शन है 4, पहला है 32 767, दूसरा 63, तीसरा 50, 4 नंबर पे है 6। ये -6, ये माइनस का निशान नहीं आएगा यहाँ पे, ये बात ध्यान रखना। ठीक है, ये वैसे रहेगा 6 आएगा, अकेला 6 है। और इनमें से जो आपको आंसर सही लगता है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगला है द डिफॉल्ट वैल्यू ऑफ टैब स्टॉप। फर्स्ट है 1 इंच और सेकंड है 0.5 इंच और 0.25 इंच और 1.5 इंच। नेक्स्ट, इन स्लाइड व्यू स्लाइड अपीयर एज। उत्तर देखिए, फर्स्ट है आउटलाइन व्यू, फुल स्क्रीन व्यू, शॉर्टर व्यू, ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका, व्हाट इज एन इफेक्टिव वे टू प्रेजेंट यूर डाटा। टेबल, रिपोर्ट, क्वेरी, डाटाबेस। 4 ऑप्शन बता दिए हैं, जो आप उसी लिखे डाल देना। अगला है, हाउ डू यू कन्वर्ट यूर प्रेजेंटेशन इनटू कंप्रेस्ड पैकेज। कंपैरिज्ड पैकेज जो भी है आप देखिए। पहला है बाय यूजिंग गो टू प्रॉपर्टी इन एडिट मेनू। सेकंड ऑप्शन है बाय यूजिंग पैक एंड गो ऑप्शन। और थर्ड ऑप्शन है कैन नॉट कंप्रेस्ड। और फोर्थ है बाय यूजिंग एक्सपोर्ट ऑप्शन। नेक्स्ट, which one is the exiting layout used for creating business and financial worksheet? फर्स्ट आएगा स्टाइल्स, सेकंड है टेम्पलेट्स, थर्ड है क्लिप आर्ट और फोर्थ है ऑटो फॉर्मेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए वर्कशीट कैन बी ओपन्ड बाय क्लिकिंग ऑन द। ऑप्शन दिए गए हैं स्टार्ट बटन, ओपन बटन, both A and 2 or none of these. Next, a collection of worksheets is called। 4 ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है एक्सेल सीट, सेकंड ऑप्शन वर्कबुक, थर्ड ऑप्शन है एक्सेल वर्कशीट और फोर्थ है नन ऑफ दीज। देखिए ये यहाँ पे एक्स्ट्रा आ गया है, नन ऑफ दीज ये यहाँ आ गया। ठीक है, ये काट देना, ये नन ऑफ दीज ये नहीं है, ये एक्स्ट्रा ये नीचे लेके आना था मैंने, वही रह गया। ठीक है, यानी पहला ऑप्शन एक्सेल सीट, दूसरा वर्कबुक, तीसरा एक्सेल वर्कशीट और चौथा है नन ऑफ दीज। नेक्स्ट,
10 क्वेश्चन है। यूजिंग बॉर्डर्स यू, फर्स्ट ऑप्शन है कैन ऐड लाइन अबव बिलो और टू आइदर साइड ऑफ ए सेल। सेकंड ऑप्शन है कैन ऐड ए सिंगल लाइन और मल्टीप्लाई लाइन अलोंग वन साइड ऑफ ए सेल और अराउंड इट। थर्ड है बोथ 1 and 2, फोर्थ है नन ऑफ दीज। नेक्स्ट 11वां क्वेश्चन है while using the mail merge helper you click on the active window button this selection creates। फर्स्ट आएगा ए मास्टर डॉक्यूमेंट इन द करंटली एक्टिव डॉक्यूमेंट विंडो। सेकंड है ओपन ए न्यू डॉक्यूमेंट विंडो। और थर्ड है यूर डॉक्यूमेंट गेट एक्टिव एंड ऑटोमेटिकली अटैचेज टू ए डाटा सोर्स। और फोर्थ है नन ऑफ द अबव। नेक्स्ट 12वां क्वेश्चन पे आ गए हैं आफ्टर यू क्रिएट ए डॉक्यूमेंट यू मे नीड टू, फर्स्ट ऑप्शन है क्लोज इट, सेकंड है सेव इट, थर्ड है प्रिंट इट और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट क्वेश्चन यू कैन प्रिंट डॉक्यूमेंट, फर्स्ट ऑप्शन रहेगा फ्रॉम प्रिंट व्यू, सेकंड है फ्रॉम पेज लेआउट व्यू और थर्ड है फ्रॉम नॉर्मल व्यू, फोर्थ है ए बी एंड सी। जो आंसर सही लगता है उसको कमेंट बॉक्स में लिखिए या अपनी डायरी में लिखिए साथ में। अगला है साथ में डायरी में लिख लो, आपको आसानी रहेगी फिर मिलाने में। अगला है 14वां क्वेश्चन है व्हेन डिड स्ट्रेवाल IBM एंड एप्पल कंप्यूटर इंच डिसाइड टू ज्वाइन हैंड्स। ये अक्सर देखेंगे बाद में, क्या थोड़ा स्पेस आ गया मेरे ख्याल से। आंसर आएगा 1988, 1989, 1990, 1991। Next, which of the following is not used in the storage phase of a computer-based information system? उत्तर है मैग्नेटिक, कीबोर्ड, डिस्किटी और हार्ड डिस्क। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा in a compiler organization what is the designation of a person who appear data for computer input using either floppy disk or optical scanning sheets और वीडियो डिस्प्ले टर्मिनल्स। उत्तर पहला है आंसर है प्रोग्रामर, सेकंड है कंप्यूटर ऑपरेटर, थर्ड है डाटा एंट्री क्लर्क और फोर्थ है डाटा कंट्रोल क्लर्क। नेक्स्ट what is the language used by most of DBMS for helping their users to access data? फर्स्ट है हाई लेवल लैंग्वेज, सेकंड SQL और थर्ड है क्वेरी लैंग्वेज, फोर्थ है 4GL। अठारहवां क्वेश्चन है यूजिंग द F11 शॉर्टकट की टू क्रिएट चार्ट ऑन ए चार्ट शीट क्रिएट्स। फर्स्ट है डिफॉल्ट चार्ट और सेकंड है A2 डायमेंशनल कॉलम चार्ट और थर्ड है A2 डायमेंशनल बार चार्ट और फोर्थ है A3 डायमेंशनल लाइन चार्ट। नेक्स्ट 19वां क्वेश्चन है डॉक्यूमेंटेशन शुड इंक्लूड, फर्स्ट है डेजिग्नेशन एंड यूजर्स ऑफ द आउटपुट डाटा, सेकंड है सोर्स ऑफ इनपुट डाटा और थर्ड है इंफॉर्मेशन ऑन द पर्पज ऑफ द वर्कबुक, फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट यू कैन इंसर्ट लेबल फॉर, चार ऑप्शन दिए गए हैं। 20वां क्वेश्चन पे आ चुके हैं ऑल द डाटा मार्क्स ऑन ए चार्ट। अगला है ए डाटा सीरीज। नेक्स्ट 3 ऑप्शन है ए सिलेक्टेड डाटा मार्कर और फोर्थ है ए बी एंड सी। नेक्स्ट द डिफॉल्ट हीडर फॉर ए वर्कशीट इज, फर्स्ट ऑप्शन यूर नेम, सेकंड ऑप्शन द डाटा एंड टाइम, थर्ड नन, फोर्थ है द सी टैब नेम। 22वां क्वेश्चन पर आ चुके हैं यू कैन डिस्प्ले द नेक्स्ट पेज इन प्रिंट प्रीव्यू बाय। आंसर है 4 ऑप्शन दिए गए हैं आपकी मर्जी के अनुसार
clicking the page forward button. Number 2, clicking the previous page button. Or number 3, using the vertical scroll bar. और number 4, clicking the next page button. नेक्स्ट पर चलते हैं. शॉर्टकट की टू रन ए वीबी प्रोजेक्ट. फर्स्ट है F8, सेकंड है F5, थर्ड F6 और फोर्थ है F7. नेक्स्ट. Which of the following combination is used for change case? फर्स्ट है Alt plus F3, सेकंड है Alt plus C और थर्ड है Shift plus F3, नन है, फोर्थ है none of the above. नेक्स्ट. macro are run by. फर्स्ट ऑप्शन है यूजिंग शॉर्टकट की असाइन टू देम. सेकंड है बाय क्लिकिंग ऑन द आइकन इन द टूलबार और थर्ड है बाय चूजिंग रन कमांड फ्रॉम टूल मैक्रो ऑप्शन और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव. नेक्स्ट. इन एक्सेल टू क्रिएट हेडर एंड फुटर व्हिच मेनू इज यूज्ड. तो यहाँ पर आप बहुत से साथी अलग अलग सवाल उठाएंगे, लेकिन मैं जो कहूंगा आपने यहाँ पे आंसर बताना है. ठीक है, मैं उत्तर बताने लग गया था, भूल गया. In Excel to create header and footer, in which menu is used? First view, second insert, third file, fourth format. Next, what is the shortcut key to center elegant or the selected text? First Control plus C, second Control plus E or third Control plus F or fourth है none of the above. Next, what is the shortcut key to the insert hyperlink in a document? फर्स्ट ऑप्शन है कंट्रोल प्लस एच, सेकंड है कंट्रोल प्लस एल और थर्ड है कंट्रोल प्लस के, फोर्थ है नन ऑफ द अबव. जो आपको सही लगता है उत्तर डालिए. और 29वें क्वेश्चन पर आ चुके हैं. विच प्रिंटर इज वेरी कॉमनली यूज्ड फॉर डेस्कटॉप पब्लिशिंग. पहला है लेजर प्रिंटर, दूसरा इंकजेट प्रिंटर, तीसरा है दिस व्हील प्रिंटर और दिस व्हील प्रिंटर जो भी, फोर्थ है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर. और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आ चुका है आपका. लास्ट पर्सन है, आपके भाग्य को कहां की तरफ मोड़ेगा ये. वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. CAD CAD स्टैंड फॉर. फर्स्ट है कंप्यूटर एडेड डिजाइन और सेकंड है कंप्यूटर एल्गोरिथम फॉर डिजाइन और थर्ड है कंप्यूटर एप्लीकेशन इन डिजाइन और फोर्थ है ऑल ऑफ द अबव. तो यहाँ पर 30 क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो जाते हैं. आपने आंसर डाल दिए होंगे, मैं आशा करता हूँ नोटबुक में नोट भी कर लिए होंगे जो आपने टिक किया है. यानी कि आपने क्या करना होता है आपको पता होगा. पहला पर्सन जो है इसको नीचे 2 लिख दिया, 30 में का 2 है, ऐसे करना है. और अब आपको बता दें क्वेश्चन, ये आपका आंसर शीट हो जाता है. ये पूरा आंसर शीट मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया. इसका स्क्रीनशॉट लेके ये आप अपने पेज पे लिख के दोबारा इस वीडियो को देख सकते हैं ताकि आपको पता चल जाए कौन सा आंसर किस पर्सन का आता है. बाकी कल मैं वीडियो डाल दूंगा, पूरे आंसर आपको साथ में बता दूंगा. ठीक है, और आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइए. कितने आपके नंबर आए हैं और आपको आशा करता हूं पसंद आई. बात डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप है, उसको ज्वाइन करो. वहां पर भी आपको हमारा टाइपिंग पेज मिलेगा, उसको निकाल के या कहीं बुक में टाइप करके अपने फोन में खोल के जैसे भी टाइप करके देखना. ठीक है, अपने अपने नंबर बताना और टाइपिंग स्पीड बताना.